हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे हैदराबादी चिकन मसाले की बहुत मज़ेदार धमाकेदार रेसिपी। सबसे पहले चिकन को धो के वॉश कर लेंगे। लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे। अब साथ ही इसके अंदर दही भी ऐड कर देंगे। सूखे पाउडर मसाले वो भी इसके अंदर चले जाएंगे। अब यहाँ फ्राई हुई हुई प्याज है वो इसके अंदर हाथ से मैश करके डाल देंगे। हरा धनिया डाल देंगे। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। 1 से 1.5 घंटे के लिए मैरिनेट के लिए इसे छोड़ देंगे। हमारा चिकन मैरिनेट हो रहा है। जब तक अपना खड़े मसाले हैं इसको हम थोड़ा सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और जब ये ड्राई रोस्ट हो जाएगा इसको ठंडा करके इसका एक दरदरा पाउडर बना लेंगे। अब यहाँ पैन के अंदर प्याज डाल देंगे। अब यहाँ पर जैसे प्याज हमारी थोड़ी चेंज होगी, इसमें थोड़े तेजपाल के पत्ते, अपना मैग्नेट वाला चिकन ऐड कर देंगे। अब अच्छे से इसको कुक करने रख देंगे 100% तक। अब जब चिकन हमारा 100% कुक हो जाएगा इसके अंदर अपना जो हमने मसाला स्टार्टिंग में तैयार करा था वो डाल देंगे। अब साथ ही इसके अंदर हरी मिर्च और हरा धनिया भी डाल देंगे। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।